योर वर्ड्स मेक्स योर डेस्टिनी, दैट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि हम क्या बोलते हैं अपने आप से और हम क्या बोलते हैं दूसरों से, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको कुछ बात बताने जा रहा हूँ। एक मरतबा मैं टीचिंग कर रहा था और उस वक्त मैं जो टीच कर रहा था कॉलेज में, उसमें एक चैप्टर था हार्ट साउंड। अब मैं वो हार्ट साउंड के बारे में बता रहा था कि उसके कॉजेज़ क्या हैं, कैसा आता है, और उस वक्त मेरे दिमाग में कुछ स्ट्राइक हो गया, वो मैं आपको पहुंचाना चाहता हूँ। और वो ये चीज़ थी कि हार्ट साउंड जो आते हैं हमारे, वो दो चीज़ों से आते हैं। एक तो क्लोजर ऑफ द वॉल्स, यानी अपने जो हार्ट के वॉल रहते हैं वो सडन क्लोज हो गए तो हार्ट साउंड आ जाता है, या तो रशिंग ऑफ रैपिड रश ऑफ अ ब्लड फ्रॉम द एट्रियस टू द वेंट्रिकल्स। हमारे एट्रियस से वेंट्रिकल्स में जब बहुत ही स्पीड से ब्लड चला जाता है, जब वो ओपन हो जाते हैं तब हार्ट साउंड आ जाता है। ये दो चीज़ें। अब वैसे ही हमारी ज़िंदगी में भी जो साउंड आना शुरू हो जाता है ना, वो दो चीज़ों की वजह से आता है। यानी हम क्रिटिसाइज़ करने लगते हैं, हम ब्लेम करने लगते हैं, हम फ्यूम्स एंड फ्रेट करने लगते हैं, यानी हम आवाज़ करने लगते हैं, हम कर्स करने लगते हैं, हम एब्यूजिव लैंग्वेज यूज़ करने लगते हैं, हम डिस्टर्ब हो जाते हैं। वो दो चीज़ों के कारण हमारे लाइफ में हो जाते हैं। यानी हमारी लाइफ में जो हमारे अंदर शांतता थी, हमारे अंदर इत्मीनान था, शांति थी, वो फिर भड़क जाती है और हम आग बगोला हो जाते हैं। कब? जब हमारे अंदर वैसे ही क्लोजर ऑफ द वॉल हो जाता है, यानी क्लोजर ऑफ रिसोर्सेस हो जाता है। यानी हमारे अंदर भी जब हमारा सब कुछ अच्छा चल रहा है और अचानक से हमारे ऊपर कुछ मुसीबत आ गई, तो फिर इसका मतलब ये कि हमारा जो अच्छा चल रहा था वो डोर उसका वो क्लोज़ हो गया। अब वो क्लोज़ होने की वजह से हमारे मन में कुछ बहुत सारे सवालात उठने लगे, यानी हमारे अंदर कुछ साउंड पैदा होने शुरू कर दिए। अब ये साउंड जिस वक्त पैदा हो जाते हैं और उस वक्त हम उसके बारे में क्या सोचते हैं, तो हमारी डेस्टिनी वैसे बन जाती है। योर वर्ड्स मेक्स योर डेस्टिनी, दैट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि हम क्या बोलते हैं अपने आप से और हम क्या बोलते हैं दूसरों से, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। और उसी तरीके से जब हमारे पास, यानी जब भी हमारा स्मूथली कंफर्ट जोन में हम चल रहे हैं और उस अगर कंफर्ट जोन को कोई ब्रेक कर दे, कुछ आंधी आ जाए, कुछ मुसीबत आ जाए, तो फिर हमको बुरा लगता है। फिर हम फ्यूम्स एंड फ्रेट करने लगते हैं, फिर हम शिकवा करने लगते हैं, शिकायत करने लगते हैं। फिर हम जब शिकवा और शिकायत करने लगते हैं तो किस चीज़ का करते हैं और किससे शिकायत करते हैं? उन लोगों से शिकायत करते हैं जो अल्लाह के बंदे हैं और जो उसको सॉल्व नहीं कर सकते। अल्लाह के मुसीबत जो आई थी और अपने हाथों की कमाई थी, और हमको उसके ऊपर गौर करना चाहिए कि ये मुसीबत जो आई है उसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। मगर उसको मुसीबत को सॉल्व करने के बजाय हम उसके बारे में ही सोचना शुरू कर देते हैं और दुहाई देने लगते हैं। मगर जो कभी हमने देखा है कि कोई आदमी, जब हम किसी समंदर के किनारे जाते हैं या किसी नदी के किनारे बैठा हुआ आदमी को कभी देखा है कि वो हमेशा वो पत्थर मारते रहता है पानी में। और जब वो पत्थर पानी में मारते रहता है तो क्यों वो मारते रहता है? एक तो वो कि वो बेहोशी में मारता है, वो कुछ सोचता और पत्थर मारते रहता है, एक चीज़। दूसरी चीज़ ये होती है कि वो पत्थर इसलिए मारता है कि वो एंजॉय करता है, उसको बड़ी खुशी महसूस होती है, और वो पत्थर मारने के बाद उसमें से रिपल निकल जाते हैं, लहरें निकल जाती हैं। और फिर वो जो लहरें निकलती हैं, क्या वो हमेशा के लिए रहती हैं या टेम्परेरी रहती है? वो तो हमेशा टेम्परेरी रहती है। तो जो वो एन्जॉयमेंट के लिए पत्थर मारता है, उसी तरीके से हमारे जीवन में भी, हमारी लाइफ में भी लोग पत्थर मारते रहते हैं और कुछ रिपल्स आते रहते हैं। और ये याद रखो कि जो कुछ लहरें हमारे अंदर जज्बात की उठती हैं, वो हमेशा के लिए नहीं होनी चाहिए। और हम जो हर्ट फील करते हैं, वो हर्ट फील हम फील करते हैं क्योंकि हम परमिशन देते हैं अपने आप को हर्ट फील करने का। कोई हमको हर्ट नहीं कर सकता जब हम अपने आप को परमिशन न दें हर्ट फील करने का। और फिर कभी हमने देखा है क्या, यानी मैं यहाँ पे ये कहना चाहता हूँ कि लोग एन्जॉयमेंट के लिए तुमको तकलीफ़ देते हैं और वो मज़ा देखते हैं बाहर से रह के, मगर ये हमको सोचना चाहिए कि दैट शैल पास, यानी वो हमेशा के लिए नहीं रहता। कि जैसा कि सूरज निकलता है, एक अपनी इंतहा को पहुँचता है, फिर गुरूब हो जाता है, जैसे कि और जो मौसम आ जाता है वो एक मौसम 4 महीने के लिए रहता है, बाद में फिर दूसरा मौसम आ जाता है। उसी तरीके से हमारी ज़िंदगी में भी वैसे ही मौसम तब्दील हो जाते हैं।
और कभी तुमने देखा कि ये जो दरख्त है ना, वो दरख्त कितना भी तूफान आए उनकी रूट्स जो है ना वो हिलती नहीं है, और क्योंकि उनमें एक लचक होती है। तो हमारे अंदर फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, जितनी फ्लेक्सिबल हम रहेंगे उतना हम उखड़े। और कभी तक मैंने देखा कि जो कुछ नेचुरल चीज़ें हैं ना वो कभी डिस्टर्ब नहीं होती किसी भी चीज़ से, कितना भी तूफान आए, कितनी भी आंधी आए, कुछ भी हो जाए उनके साथ, वो भले से वो लिविंग रहे या नॉन लिविंग रहे, एक्सेप्ट ह्यूमन बीइंग, यानी जो इंसान है ना उसके सिवा जितने भी जानदार चरिंद परिंद है ना वो कभी डिस्टर्ब नहीं होते। डिस्टर्ब अगर होंगे भी तो टेम्प्रेरी डिस्टर्ब होंगे और बाद में फिर वैसे ही सुकून में आ जाते हैं, साइलेंस और इत्मीनान की ज़िंदगी जीते हैं। मगर एक आदमी है ना, हम तो पीसफुल सोल हैं, हम तो पावरफुल सोल हैं, और हम तो लविंग सोल हैं, हम किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर सकते। हमारे अंदर बहुत सारी क्षमता है, हम हर प्रॉब्लम को फेस कर सकते हैं, हम हर प्रॉब्लम को चैलेंज दे सकते हैं। अल्लाह डजंट गिव प्रॉब्लम टू एनीवन एक्सेप्ट बाय गिविंग स्ट्रेंथ, यानी अल्लाह किसी के ऊपर मुसीबत नहीं देता मगर पहले उसको स्ट्रेंथ देता है मुसीबत को झेलने की। और फिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।